हेलो गाइस, ये है बूट स्टोन 1200। तो इसको मंगाए हुए मेरे को 1 महीना हो गया है और 1 महीने यूज़ करने के बाद मैं जो है अपने ओपिनियन दे रहा हूँ। तो इसकी कंपनी जो है बूट वो क्लेम करती है कि इसकी बैटरी जो है 8 घंटे चलेगी अगर आप इन जो है RGB लाइट्स को ऑफ रखते हो, वॉल्यूम जो है 50 पे रखते हो। भैया मैं 40 पे रखता हूँ और ये LED भी बंद रखता हूँ। मेरे को अभी तक जो है 3-4 घंटे से ज़्यादा बैकअप इसने जो है नहीं दिया है। तो क्या कर रहे हो बूट वालों?